हेलो गाइस, तो वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और मेरे बेटे ने ये आप लोग को थोड़ा पास में आओ बताया था, ये कीबोर्ड उसने लिया था जो इसे टाइपिंग बिल्कुल भी नहीं करते। मैंने इसकी स्पेशली इसकी टाइपिंग के लिए मैंने ये कीबोर्ड लिया था कि ये टाइपिंग सीख जाएगा, लेकिन नहीं कर तो ले टाइपिंग, बिल्कुल कैसे कर लेंगे भाई टाइपिंग। टाइपिंग करने में तो टाइम वेस्ट होता है, गेम खेलने में गेम खेलने के लिए यूज़ होता है। आपके लिए बता दें तो ये कीबोर्ड है, आप इसको अपने बच्चे को दीजिए ताकि वो इससे गेम खेल सके। ओके, थैंक यू।